हमारे चैनल खान फिशिंग क्लब को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। आज है जी, कौन सी मार्च है आज? 17 मार्च है। 17 मार्च है जनाब। आज ये हमारी टीम शिकार पे आई हुई है खान फिशिंग क्लब की तरफ से। शाम का तकरीबन टाइम हो चला है, 6 हो चुके हैं। और ये सरफराज साहब को एक चाल हुई है। ये राखा लग रहा है। हाँ, मराखा ही लग रहा है जी। टेढ़ा ही है। हो ये तो साथ साथ सारी डोरें क्रॉस कर गई है। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये अब आ गया जी। अच्छा आ गया माशाल्लाह। वाह जी वाह। ये कोई तकरीबन 11वीं 12वीं चाल है। इससे पहले कैमरा ज़रा सही नहीं था, वीडियो नहीं बन सकी। हमारे साथी भी आए हुए हैं यहाँ पर, साथ इमरान साहब भी आ गए हैं। ये माशाल्लाह आमर साहब हैं जी, इमरान साहब हमारे दोस्त पिंडी से आए हैं साथ। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चालू गई है। चलो जी अल्हम्दुलिल्लाह।